प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज हम ए से लेकर डी तक अल्फ़ाबेट सीखेंगे और हम ये अल्फ़ाबेट्स विद पिक्चर सीखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये है ब्राउन कलर, वायलेट कलर, वाइट कलर, ऑरेंज कलर, ग्रीन कलर, ब्लू कलर, पिंक कलर, रेड कलर, ब्लैक कलर और ये है बच्चों येलो कलर। ये है बच्चों ए फॉर एप्पल, ए फॉर एरोप्लेन, ए फॉर आंट। ए फॉर एप्पल, एप्पल मीन्स सेब। एप्पल मीन्स क्या होता है बच्चों? सेब। ये है ए फॉर एरोप्लेन। ये क्या है बच्चों? एरोप्लेन। ए फॉर एरोप्लेन, एरोप्लेन मीन्स हवाई जहाज। एरोप्लेन मीन्स क्या होता है बच्चों? हवाई जहाज। और ये है बच्चों ए फॉर आंट, आंट मीन्स चींटी। आंट मीन्स क्या होता है बच्चों? चींटी। ये है बच्चों बी फॉर बोट। बोट मीन्स क्या होता है बच्चों? नाव। बोट मीन्स नाव। बी फॉर बलून। बलून मीन्स गुब्बारा। बलून मीन्स क्या होता है बच्चों? गुब्बारा। बी फॉर बनाना। बनाना मीन्स केला। क्या होता है बच्चों? बनाना मीन्स केला। ये है बच्चों सी फॉर कैट। कैट मीन्स बिल्ली। कैट मीन्स क्या होता है बच्चों? बिल्ली। सी फॉर कार। कार मीन्स कार। कार मीन्स क्या होता है बच्चों? कार। सी फॉर कैप। कैप मीन्स टोपी। कैप मीन्स क्या होता है बच्चों? टोपी। ये है बच्चों डी फॉर डॉग। डी फॉर क्या होता है बच्चों? डॉग। डॉग मीन्स कुत्ता। डॉग मीन्स क्या होता है बच्चों? कुत्ता। ये है बच्चों डाइस। डाइस मीन्स पासा। डी फॉर डाइस और डाई मीन्स पासा। ये है बच्चों डी फॉर डक। डक मीन्स डक। डक मीन्स क्या होता है बच्चों? डक। मेरे साथ रिपीट करेंगे। ए फॉर एप्पल, ए फॉर एरोप्लेन, ए फॉर आंट, बी फॉर बोट, बी फॉर बलून, बी फॉर बनाना, सी फॉर कैट, सी फॉर कार, सी फॉर कैप, डी फॉर डॉग, डी फॉर डाइस, डी फॉर डक। अब हम बच्चों 1 से लेकर 10 तक सर्कल के माध्यम से काउंटिंग सीखेंगे। ये है बच्चों 1 और यहाँ कितने सर्कल हैं? 1 2 1 2 3
1 2 3 4 1 2 3 4 ये है बच्चों 5 1 2 3 4 5 ये है बच्चों 6 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 ये है बच्चों 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ये है बच्चों 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और ये है बच्चों 1 0 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Thanks for watching.